ਸਾਡਾ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲੇਟਿਨ ਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਪ੍ਰਮਿੰਦਰ ਕੌਰ। ਪਹਿਲਾਂ ਪੇਸ਼ ਨੇ ਚੋਣੀਆਂ ਖਬਰਾਂ। ਚੰਦਰਯਾਨ 2 ਮਿਸ਼ਨ ਤਹਿਤ ਵਿਕਰਮ ਲੈਂਡਰ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਟੁੱਟਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਹੌਸਲਾ ਟੁੱਟਾ ਨਹੀਂ ਸਗੋਂ ਹੋਰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਵਿਗਿਆਨੀਆਂ 'ਤੇ ਮਾਣ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਹਿੰਮਤ ਅਤੇ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ ਕਈ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਪ੍ਰਾਪਤੀਆਂ ਹਾਸਿਲ ਕੀਤੀਆਂ। ਕੌਮੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਸਲਾਹਕਾਰ ਅਜੀਤ ਡੋਭਾਲ ਨੇ ਨਵੀਂ ਦਿੱਲੀ 'ਚ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਸਮੂਹ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਗੱਲਬਾਤ। ਡੋਭਾਲ ਅਨੁਸਾਰ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਕਸ਼ਮੀਰੀ ਧਾਰਾ 370 ਹਟਾਏ ਜਾਣ ਦੇ ਪੱਖ ਵਿੱਚ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕਸ਼ਮੀਰ ਵਿੱਚ ਗੜਬੜੀ ਪੈਦਾ ਕਰਨ 'ਤੇ ਉਤਾਰੂ। ਸੋਪੋਰ ਕਸਬੇ 'ਚ ਅੱਤਵਾਦੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਫਾਇਰਿੰਗ 'ਚ 2 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਬੱਚੀ ਸਮੇਤ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ 4 ਜੀਅ ਜ਼ਖਮੀ। ਸਵੱਛ ਭਾਰਤ ਅਭਿਆਨ ਤਹਿਤ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੇ 12 ਵਰ੍ਹਿਆਂ ਦੇ ਇਆਨ ਨੇ ਪਲਾਸਟਿਕ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਵਿਰੁੱਧ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਲਾਮਬੱਧ ਕਰਕੇ ਨਵੀਂ ਮਿਸਾਲ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ। ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਸਰਹੱਦੀ ਖੇਤਰ ਦੀ ਸ਼ਾਮੇ ਕੇ ਸਰਹੱਦੀ ਚੌਕੀ ਲਾਗਿਓਂ BSF ਵੱਲੋਂ 3 ਕਿਲੋ ਹੈਰੋਇਨ ਬਰਾਮਦ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਕ੍ਰਿਕਟ ਖਿਡਾਰੀ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਦਾ ਦਿਲ ਦਾ ਦੌਰਾ ਪੈਣ ਕਾਰਨ ਲਾਹੌਰ ਵਿੱਚ ਦੇਹਾਂਤ। ਤੇ ਹੁਣ ਖਬਰਾਂ ਵਿਸਥਾਰ ਨਾਲ। ਚੰਦਰਯਾਨ 2 ਮਿਸ਼ਨ 'ਚ ਅੱਜ ਤੜਕੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਰੁਕਾਵਟ ਆਈ ਜਦ ਚੰਦਰਮਾ ਦੇ ਦੱਖਣੀ ਧਰੁਵ 'ਤੇ ਕਦਮ ਰੱਖਣ ਤੋਂ ਕੁਝ ਮਿੰਟ ਪਹਿਲਾਂ ਚੰਦਰਯਾਨ ਦੇ ਵਿਕਰਮ ਲੈਂਡਰ ਦਾ ਸੰਪਰਕ ਟੁੱਟ ਗਿਆ। ਉਸ ਸਮੇਂ ਚੰਦਰਯਾਨ ਚੰਦਰਮਾ ਦੀ ਸਤਹਿ ਤੋਂ ਸਿਰਫ 2.1 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੀ ਦੂਰੀ 'ਤੇ ਸੀ। ਬੰਗਲੁਰੂ 'ਚ ਇਸਰੋ ਮਿਸ਼ਨ ਕੰਟਰੋਲ ਕੇਂਦਰ ਵੱਲੋਂ ਜਾਰੀ ਬਿਆਨ 'ਚ ਆਖਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਵਿਕਰਮ ਲੈਂਡਰ ਦੀ ਕਾਰਗੁਜ਼ਾਰੀ ਯੋਜਨਾ ਅਨੁਸਾਰ ਹੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ, ਪਰ ਇੱਕਦਮ ਹੀ ਚੰਦਰਮਾ ਦੀ ਸਤਹਿ ਤੋਂ 2.1 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੀ ਦੂਰੀ 'ਤੇ ਲੈਂਡਰ ਦਾ ਸੰਪਰਕ ਟੁੱਟ ਗਿਆ। ਇਸਰੋ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਡਾਟਾ ਦਾ ਵਿਸ਼ਲੇਸ਼ਣ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਲੈਂਡਰ ਵਿਕਰਮ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਟੁੱਟਣ ਨਾਲ ਇਸਰੋ 'ਚ ਮੌਜੂਦ ਸਾਰੇ ਵਿਗਿਆਨੀਆਂ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਉਤਰ ਗਏ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਵੀ ਇਸ ਮੌਕੇ ਇਸਰੋ ਮਿਸ਼ਨ ਕੰਟਰੋਲ ਕੇਂਦਰ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। ਇਸਰੋ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਡਾਕਟਰ ਕੇ ਸਿਵਨ ਨੇ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਬਾਕਾਇਦਾ ਪੁਸ਼ਟੀ ਕੀਤੀ ਕਿ ਲੈਂਡਰ ਦਾ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਮਨੁੱਖ ਨਾਲੋਂ ਸੰਪਰਕ ਟੁੱਟ ਗਿਆ। And normal performance was observed up to an altitude of 2.1 kilometer. Subsequently, the communications from the lander to ground station was lost. ਲੈਂਡਰ ਵਿਕਰਮ ਦਾ ਚੰਦਰਮਾ ਦੇ ਦੱਖਣੀ ਧਰੁਵ 'ਤੇ ਉਤਰਨ ਦਾ ਅੰਤਿਮ ਅਮਲ ਕੱਲ੍ਹ ਤੜਕੇ 1:38:3 'ਤੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ। ਸਭ ਕੁਝ ਸੁਚਾਰੂ ਢੰਗ ਨਾਲ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਅਤੇ ਵਿਕਰਮ ਲੈਂਡਰ ਪਹਿਲੇ ਨਿਸ਼ਚਿਤ ਮਾਰਗ 'ਤੇ ਹੀ ਅੱਗੇ ਵੱਧ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਪਰ ਜਦ ਇਹ ਚੰਦਰਮਾ ਦੀ ਸਤਹ ਤੋਂ ਕੁਝ ਹੀ ਮਿੰਟਾਂ ਦੀ ਦੂਰੀ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਤਾਂ ਇਸ ਦਾ ਸੰਪਰਕ ਟੁੱਟ ਗਿਆ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਨੇ ਇਸਰੋ ਦੇ ਹੈੱਡਕੁਆਟਰ ਤੋਂ ਵਿਗਿਆਨੀਆਂ ਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ 'ਚ ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਰਾਸ਼ਟਰ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਵਿਗਿਆਨੀਆਂ ਨੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਗੌਰਵ ਲਈ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਲੈਂਡਰ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਟੁੱਟਣ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਹੌਸਲਾ ਟੁੱਟਿਆ ਨਹੀਂ ਸਗੋਂ ਹੋਰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੋਇਆ। ਮੋਦੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਸਮਾਂ ਅਜੇ ਆਉਣਾ ਬਾਕੀ ਹੈ। ਮੁਝਸੇ ਵੀ ਆਪਕੇ ਸੁਪਨੇ ਔਰ ਉੱਚੇ ਹੈ, ਮੁਝਸੇ ਵੀ ਆਪਕੇ ਸੰਕਲਪ ਔਰ ਗਹਿਰੇ ਹੈ, ਮੁਝਸੇ ਵੀ ਆਪਕਾ ਪ੍ਰਯਾਸ ਸਿੱਧੀਆਂ ਕੋ ਚੂਮਨੇ ਕਾ ਸਾਮਰਥ ਰੱਖਤਾ ਹੈ, ਔਰ ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਪੂਰੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕੇ ਸਾਥ ਆਪਕੇ ਹੌਸਲੇ ਪਰ ਭਰੋਸਾ ਕਰਕੇ, ਦਰਅਸਲ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਉਪਦੇਸ਼ ਦੇਣੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਮੈਨੇ ਸੁਬਹੇ ਸੁਬਹੇ ਆਪਕੇ ਦਰਸ਼ਨ ਪ੍ਰੇਰਣਾ ਪਾਣੇ ਕੇ ਲਈ ਕੀਏ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਵਿਕਾਸ ਦੀ ਰਾਹ 'ਚ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਕਿਸੇ ਅੜਿੱਕੇ ਕਾਰਨ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਟੀਚੇ ਤੋਂ ਡੋਲੇ ਨਹੀਂ ਹਾਂ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਵਿਗਿਆਨੀ ਰਾਸ਼ਟਰ ਲਈ ਹੀ ਜਿਉਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਗੌਰਵ ਲਈ ਆਪਣਾ ਪੂਰਾ ਜੀਵਨ ਸਮਰਪਿਤ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੇ ਅਸੀਂ ਵਿਗਿਆਨੀਆਂ ਦੇ ਗੌਰਵਮਈ ਇਤਿਹਾਸ 'ਤੇ ਝਾਤ ਮਾਰੀਏ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਸਦਕਾ ਸਾਨੂੰ ਕਈ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮਾਣਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਹੈ। ਕਈ ਵਾਰ ਔਕੜਾਂ ਸਰ ਕਰਨੀਆਂ ਪਈਆਂ, ਪਰ ਸਾਡੀ ਰਫ਼ਤਾਰ ਘਟੀ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ, ਪਰ ਸਾਡੇ ਹੌਸਲਿਆਂ ਨੂੰ ਢਾਹ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ। ਮੋਦੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਭਾਰਤ ਵਿਗਿਆਨੀਆਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਹਿੰਮਤ, ਮਿਹਨਤ ਅਤੇ ਤਪ ਨਾਲ ਕਈ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਪ੍ਰਾਪਤੀਆਂ ਹਾਸਲ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਪ੍ਰੇਰਣਾਮਈ ਭਾਸ਼ਣ ਨੇ ਵਿਗਿਆਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਗੋਂ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ ਵਾਸੀਆਂ 'ਚ ਨਵੀਂ ਊਰਜਾ ਅਤੇ ਹੌਸਲਾ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਪ੍ਰੇਰਣਾ ਕੀ ਪਲ ਹੈ ਮੇਰੇ ਲਈ,
जहां निराशा को वैज्ञानिक मन आशा में परिवर्तित कर देता है, जहां सपनों को वैज्ञानिक मन सिद्धि में अंकुरित कर देता है। और इसलिए ऐसी सामर्थ्यवान, ऊर्जावान, संकल्पवान, सिद्धि के लिए समर्पित इन साथियों की टोली को अनेक अनेक बधाई भी देता हूं, अनेक अनेक शुभकामनाएं भी देता हूं। चंद्रयान 2 मिशन च आई रुकावट ते राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कहा कि उन्होंने पूरी उम्मीद है कि असी एक दिन कामयाब जरूर होवांगे। राष्ट्रपति ने कहा कि चंद्रयान कैरियर बाहुबली उन्होंने श्री हरिकोटा च जाके खुद वेख्या सी। उन्होंने कहा कि चंद्रयान ने 384,000 किलोमीटर का सफर सफलतापूर्वक तय किया अते चंद्रमा ते पहुंचने लई सिर्फ 2 किलोमीटर का पैंडा बचिया सी। इह वी अपने आप च एक बहुत वड्डी प्राप्ति रही। राष्ट्रपति ने कहा कि विक्रम लैंडर का संपर्क टुटना एक सबब ही सी, बद किस्मती नहीं। अते चंद्रयान मिशन बारे ओ एहो कहणगे कि हम होंगे कामयाब, मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोगों को अपील की है कि गणेश मूर्ति विसर्जन समय पानी के प्रदूषण रोकने वाल उचेचा ध्यान देन। उन्होंने कहा कि इस मौके प्लास्टिक अते होर ना घुलनशील चीज़ा समुद्र विच नहीं जानिया चाहीदियां। मुंबई के बार बार विले पारले विखे भगवान गणेश की पूजा समय प्रधानमंत्री ने यह गल आखी है। उन्होंने कहा कि जिस तरह लोकमान्य तिलक ने कहा कि स्वराज उन्होंने जन्म सिद्ध अधिकार है, इस तरह देश की आज़ादी के 75 साल वल वधदियां सानू कहना चाहिए कि स्वराज यानी वधिया राज या वधिया शासन ड्यूटी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बांद्रा कुरला कंपलैक्स में स्थित जियो वर्ल्ड सेंटर में मुंबई दी 3 मैट्रो लाइना के उद्घाटन तो बाद लोगों को संबोधन किया। मोदी वालों एक आधुनिक मैट्रो डब्बे का उद्घाटन भी किया गया जो मेक इन इंडिया तहत तैयार किया गया पहला मैट्रो डब्बा है। कौमी सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल ने कहा कि उन्होंने पूरा यकीन है कि ज्यादातर कश्मीरी जम्मू कश्मीर विचों धारा 370 हटाए जाने के समर्थन में ने। नवी दिल्ली च पत्रकारों के समूह नाल गलबात दौरान उन्होंने कहा कि कश्मीर विच पाबंदियां लगाने का मकसद पाकिस्तान वालों लुकवें तौर पर शरारत करन नूं रोकना ते अतवादियों वालों देश विरोधी कार्रवाइया ते हिंसक घटनावां ते काबू पाउणा सी। डोभाल ने कहा कि धारा 370 विशेष दर्जा नहीं सगों विशेष भेदभाव सी। उन्होंने कहा कि 370 नूं खत्म करके असीं कश्मीरियों नूं बाकी हिंदुस्तानियों के बराबर लैके आए। कौमी सुरक्षा सलाहकार ने कहा कि कश्मीर में लगाई गई पाबंदियां तेजी नाल खत्म या नरम कीतियां जा रही ने। इस वेले कश्मीर जम्मू और लद्दाख 199 पुलिस थाना खेतरों में सिर्फ 10 विच ही पाबंदियां चल रही ने, जबकि इन्हां तिना ही खेतरों में लैंडलाइन टैलीफोन सेवावां बहाल कर दी गई ने। सियासी आगुआ की नज़रबंदी बारे सवाल के जवाब च उन्होंने कहा कि अजिहा सिर्फ इतिहाद के तौर पर कानून मुताबिक किया गया। डोभाल ने कहा कि सरकार अदालतों नूं जवाबदेह है। उन्होंने आखिया कि पाकिस्तान कश्मीर विच गड़बड़ी पैदा करन ते उतारू है अते घाटी च हिंसा नाल ही अपने भारत विरोधी मनसूबे पूरे करन दी इच्छा रखता है। डोभाल ने कहा कि पाकिस्तान ने कश्मीर विच हिंसा फैलाउण लई कई अतवादी भेजे तां जो इत्थे आम वर्गे हालात बहाल ना हो सकन। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर के अपने लोगों नूं पाकिस्तान दीआं चालां दा शिकार नहीं होण देणगे अते असीं अपने लोगों की रक्षा लई सब कुछ करांगे। जम्मू कश्मीर के सुपोर कस्बे च बीती रात अतवादियों वालों की गई फायरिंग च एक परिवार के 4 जी जख्मी हो गए हैं, जिन्हां विचों 2 साला बालड़ी भी शामिल है। आज सवेरे बारामूला च एक पुलिस अधिकारी ने जानकारी दिंदिया दस्सिया कि अतवादियों ने फलों के एक व्यापारी के घर दाखिल होने मगरों अन्नेवाह फायरिंग की। हमले च जख्मी परिवार के सारे मैंबरों हस्पताल दाखिल करवाए गए जिथे उन्हां दी हालत स्थिर दसी जा रही है। पुलिस अधिकारी ने भी दस्सिया कि इस घटना तो बाद सुरक्षा बलों वालों इलाके च तलाशी अभियान छेड़िया गया पर अतवादी भज्जन च कामयाब हो गए। इस मामले च FIR दर्ज कर ली गई है ते जांच जारी है। दिल्ली की एक अदालत ने आज अगस्ता वैसलैंड VVIP हैलीकाप्टर घोटाला मामले च दलाल कृष्ण मिशल दीआं जमानत अर्जियां रद्द कर दित्तियां ने। विशेष जज अरविंद कुमार ने CBI ते इनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट वालों दर्ज किए मामलों च मिशल दीआं जमानत अर्जियां रद्द करदिआं कहा कि जमानत लई कोई ठोस आधार नहीं है। दुबई तो भारत भेजे गए मिशल नूं पिछले साल 22 दसंबर नूं इनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट वालों गिरफ्तार किया गया सी। इस साल 5 जनवरी नूं मिशल नूं इनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट वालों दर्ज मामले च अदालती हिरासत विच भेजिआ गया। अगस्ता वैसलैंड घोटाला मामले CBI वालों दायर केस विच भी उन्हां दी जुडिशियल रिमांड लई गई सी। क्रिश्चियन मिशल अगोस्ता वैसलैंड घोटाले संबंधी इनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट अते CBI वालों दर्ज मामलों च तीजा दलाल है।
एक निजी चैनल से प्रसारित लड़ी बार चो कथित तौर पर भगवान वाल्मीकि बारे इतराजयोग टिप्पणी को लेकर अज वाल्मीकि समाज दियां वक्-वक् जथेबंदियां वल्लों दित्ते गए पंजाब बंद का असर वेखण नूं मिलिया। अमृतसर, जलंधर, लुधियाना समेत कई शहरां सड़की ते रेला वजाई रोकी गई। लुधियाना ते अमृतसर विच वी जबरन दुकानां बंद करवाईआं गईआं। आवाजाई बंद कीते जाण करके लोकां नूं परेशानियां दा सामना करना पिया। प्रधानमंत्री के स्वच्छ भारत अभियान तो सिर्फ वड्डे ही नहीं सगों छोटे बच्चे भी प्रभावित होकर कुछ वड्डा करन दी कोशिश कर रहे हैं। लुधियाने का 12 वरिया का ईयान भी इसे ही श्रेणी च शामिल हो गया जिसने प्लास्टिक के इस्तेमाल विरुद्ध आप ही प्रण नहीं लिया सगों इस वास्ते एक वड्डी मुहिम छेड़ के समाज लिए राह दसेरा साबित हो रहा है। लुधियाना के सतपाल मित्तल स्कूल विच सतवीं जमात विच पढ़न वाला ईयान साइंस विच खास रुचि रखता है और उह समुद्री जीवों वल्लों प्लास्टिक निगलन कारण हुए नुकसान तो बहुत दुखी होया। उसने मच्छी की प्लास्टिक निगलन मगरों हुई मौत बारे पढ़ के प्लास्टिक के इस्तेमाल विरुद्ध मुहिम छेड़न का इरादा बनाया अते ए काम पहला अपने घरों शुरू किया। ऐन हुण स्कूलां होटलों ते होर जनतक थाई जाके लोगों नूं प्लास्टिक की वरतों ना करन लई प्रेरित है। इस मुहिम च उसके मापे अते उसके अध्यापक उसका पूरा साथ दिंदे ने। ऐन छोटी जिही उम्र च वड्डियां वड्डियां गल्लां करके सारिआं नूं सोचण लई मजबूर करदा है। वो तो हो गई पर बस एक सपना रहता है कि मैं मोदी जी से मिल जाऊँ। थैंक यू जी मोदी जी, थैंक यू प्राइम मिनिस्टर मोदी जी फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी एंड थैंक यू फॉर ये करने के लिए 2 अक्टूबर से मिली उस प्लास्टिक। ईयान दे माता पिता उसकी सोच अते मुहिम बारे दसदिया माण महसूस करते ने। तो जी जैसे जो जो वो कहता है उसके जो आइडियाज़ हैं उसको थोड़ा सा फाइन ट्यून करके कि हाँ ऐसे हो सकता है, ऐसे हो सकता है। और है तो अभी बच्चा, डिसअपॉइंट बहुत जल्दी हो जाता है कि ऐसा क्यों नहीं हुआ, मैंने मना करा, ऐसा क्यों नहीं हुआ। तो उस चीज़ में ईयान दे स्कूल दी प्रिंसीपल भुपिंदर गोगिया ईयान नूं अपने स्कूल दे बेहतरीन विद्यार्थियों च गिणदे ने ते उस दे काम दी भरपूर शलाघा करदे ने। 6 साल का था तो मेरे पास आया था अपॉइंटमेंट लेकर एंड यहाँ पर सोफे पे बैठ के जैसे अडल्ट्स होते हैं ही सेज आई हैव अ प्रपोजल फॉर यू एंड अ कैंपेन फॉर यू। सो आई सेड ओके। लुधियाना के एक होटल के मालिक विशाल अरोड़ा भी ईयान के काम तो काफ़ी प्रभावित ने। ईयान लुधियाना च प्लास्टिक के इस्तेमाल विरुद्ध चलाई गई मुहिम कारण शहर में चर्चा का विषय बनया हुआ है। बाबा श्री चंद जी के 525वें जन्म दिहाड़े के संबंध में अज हुशियारपुर जिले च पैंदे पिंड नथूपुरा विखे डेरा उदासीन आश्रम च एक विशेष समागम करवाया गया। महंत अवतार दास जी की रहनुमाई च करवाए गए समागम च संगत ने वध चढ़ के हिस्सा लिया ते गुरु की महिमा सरवण की। बाबा श्री चंद जी के जन्म दिहाड़े नूं समर्पित एक मैडिकल कैंप भी लगाया गया। इस तों इलावा वड्डी गिनती च फुल ते फलदार बूटे लगाए गए। BSF वालों फिरोजपुर जिले के सरहदी खेत्र शामे के सरहदी चौकी लागिया इस वेले 3 किलो हैरोइन बरामद की गई। BSF के अधिकारियों ने दसिया है कि 3 पैकेटों च प्राप्त हुई इस हैरोइन की कीमत 15 करोड़ रुपए के करीब है। हर पैकेट में 1-1 किलो हैरोइन मिली है। यह हैरोइन एक टायर ट्यूब च लुको के रखी गई सी जो सरकंडे नाल टकिया होया सी। BSF के जवान सतलुज दरिया के सरहदी इलाके च किश्ती च गश्त कर रहे सन जद अज सवेरे कोई 7 बजे उन्होंने सरहदी चौकी लागियों हैरोइन की यह खेप बरामद हुई। पाकिस्तान के सबका क्रिकेट खिडारी अब्दुल कादर का अज लाहौर च दिल का दौरा पैण कारण देहांत हो गया। 63 वरिया के अब्दुल कादर ने अपने कौमांतरी क्रिकेट करियर च 67 टैसट और 104 एकदिना मैच खेडे जिन्हों च उसने 368 विकटा हासिल कीतियां। फिरकी गेंदबाज कादर ने फैसलाबाद च खेडे गए टैसट मैच में वैसट इंडीज़ विरुद्ध 56 दौड़ा से 9 विकटा हासिल करने का रिकॉर्ड बनाया। क्रिकेट के जानकारों का आखना है कि 70 और 80 के दहाके दौरान विश्व क्रिकेट में तेज गेंदबाज हाफी सन तो उस समय गुट की फिरकी कला जीवंदे रखना एक बहुत वड्डी प्राप्ति सी। अमरीकी ओपन टैनिस मुकाबले के मर्दों के फाइनल में राफेल नडाल का मुकाबला रूस के डैनियल मेदवेदेव नाल होगा। पहले सैमीफाइनल च मेदवेदेव ने ग्रिगोर दिमित्रियोव नूं 7-6, 6-4, 6-3 नाल हराया। दूजे सैमीफाइनल च स्पेन के राफेल नडाल ने इटली के मातदेव बैरीतीनी नूं 7-6, 6-4, 6-1 नाल हरा के फाइनल च दाखला हासिल किया। औरतों के सिंगल्स वर्ग च फाइनल मुकाबला सरीना विलियम्स से कनेडा की बियानका अंद्रेस्कू विचाले होगा। तो इस दे नाल ही खबरां दे बुलेटिन खत्म होया। नमस्कार।